नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, सर्दी खांसी और कफ से मात्र 10 मिनट में आप छुटकारा पा सकते हैं। जी हां दोस्तों, मौसम में बदलाव के कारण अक्सर हमें कफ, सर्दी, खांसी, गले में दर्द और सर दर्द जैसी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। कई बार यह समस्या जल्दी ठीक हो जाती है तो कई बार लंबे समय तक यह हमारा पीछा नहीं छोड़ती है। आइए जानते हैं कुछ आसान घरेलू नुस्खे जिनकी मदद से सर्दी, खांसी और कफ की समस्या को आप बहुत ही आसानी से हटा सकते हैं। केवल एक दिन में ही पूरी तरह से खत्म कर सकते हैं। तुलसी, जी हाँ, तुलसी का इस्तेमाल आयुर्वेद में कई बीमारियों को ठीक करने के लिए किया जाता आ रहा है। दिल और पेट से संबंधित बीमारियों के साथ साथ यह सर्दी खांसी में भी बहुत अधिक फायदेमंद होती है। 1 कप पानी में 5 से 6 तुलसी की पत्तियां उबाल लें, फिर इसे ठंडा करके दिन भर में 2 से 3 बार पिएं। इससे सर्दी, खांसी और गले में दर्द से बहुत जल्दी छुटकारा मिलता है। इसके अलावा मेथी दाना, तुलसी की तरह मेथी दाना भी सर्दी, खांसी और गले दर्द में बहुत उपयोगी होता है। इसके इस्तेमाल से शरीर में गर्मी आती है और सर्दी पर तुरंत असर पड़ता है। 1 गिलास पानी में मेथी दाने को 5 से 10 मिनट उबाल लें और फिर इसका दिन में 2 बार सेवन करें। इसके अलावा काली मिर्च, काली मिर्च के अंदर एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं जो कि सर्दी जुकाम के इन्फेक्शन को तेजी से खत्म करती हैं। 1 चम्मच शहद में चुटकी भर काली मिर्च मिलाकर इसका दिन में 2 से 3 बार सेवन करें, सर्दी में तेजी से सुधार आएगा। इसके अलावा अदरक का प्रयोग, जी हाँ, गले के दर्द और तेज खांसी होने पर अदरक सबसे ज़्यादा फायदेमंद साबित होता है। अगर आप प्रयोग करेंगे तो अदरक को कद्दूकस करके उसे 1 गिलास पानी में उबाल लें और फिर ठंडा हो जाने के बाद दिन में 2 बार इसका सेवन करें। ऐसा करने से यह हमें इन्फेक्शन और वायरस से दूर रखता है, साथ ही सर्दी खांसी की प्रॉब्लम में तेजी से सुधार आती है। इसके अलावा हल्दी का प्रयोग, आयुर्वेद में हल्दी को शरीर के शुद्धिकरण के लिए पुराने समय से इस्तेमाल किया जाता आ रहा है। किसी भी तरह का बुखार और शरीर में दर्द को हल्दी तेजी से ठीक कर देती है। बहुत ज़्यादा सर्दी और खांसी होने पर सुबह शाम हल्दी पाउडर को गर्म दूध के साथ मिलाकर इसका सेवन करना चाहिए। साथ ही अगर आप चाय पीते हैं तो उसमें भी हल्दी मिलाकर पीने से गले को तुरंत राहत मिल जाती है। इसके अलावा गुड़ का प्रयोग, अगर सर्दी खांसी बहुत ज़्यादा बढ़ गई हो और कई तरह के प्रयास करने के बाद भी ठीक ना हो रही हो तो ऐसे में गुड़ के इस्तेमाल से तुरंत आपको राहत मिल सकती है। गुड़ और अदरक को बराबर मात्रा में पीस लें, फिर इसमें 1 चम्मच तुलसी का रस मिलाकर इसे धीमी आंच पर गर्म कर लें। इसके बाद जब यह हल्का गर्म रह जाए तब इसका सेवन करें, आपको लाभ होगा। बुरी से बुरी खांसी, गले का दर्द और सर दर्द में इसे तुरंत राहत मिल जाएगी। इसके अलावा किशमिश का प्रयोग, बारिश और ठंड के मौसम में किशमिश शरीर को गर्म बनाए रखने में बहुत फायदेमंद होता है और सर्दी खांसी जैसी समस्या में किशमिश का सेवन करने से तुरंत लाभ मिलता है। 1 मुट्ठी किशमिश को 2 चम्मच अदरक पाउडर यानी कि सौंठ के साथ मिक्स करके 1 गिलास पानी में उबाल लें। उसके बाद हल्का गर्म रह जाने पर इस पानी का सेवन दिन में 2 बार करें। सर्दी खांसी में बहुत जल्दी लाभ मिलता है। इसके अलावा अंगूर का जूस, जी हाँ, सूखी खांसी और गले में जलन तथा सर्दी होने पर अंगूर का जूस सुबह शाम पिएं। यह हमारी सेहत के लिए भी बहुत अच्छा होता है और साथ ही इसका इस्तेमाल कम उम्र के बच्चे भी कर सकते हैं क्योंकि उनके लिए भी यह बेहद लाभकारी साबित होता है। तो दोस्तों, इस प्रकार से अगर आप अपनी केयर करते हैं तो सर्दी, खांसी और कफ से आप छुटकारा पा सकते हैं। क्योंकि सर्दियों का मौसम आ चुका है, इसलिए ये आप सभी के लिए बेहद ही उपयोगी औषधि साबित होगी। तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।